तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताने वाली हूँ जिससे आपका सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम जड़ से ख़त्म हो जाएगा। बहुत ही आसान तरीके से आप घर पे रखी हुई चीज़ों से इसे बना के तैयार कर सकते हैं। बच्चों, बड़ों सभी को दे सकते हैं। तो चाहे तो आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी अदरक की। तो मैंने यहाँ पे अदरक को ले लिया है, इसको मैंने अच्छे से पील करके वॉश कर लिया है। और साथ ही यहाँ पे मैंने लिया है हल्दी। हल्दी जो होती है ये विंटर सीज़न में ही मिलती है। अगर आपके पास नहीं है तो आप सब्ज़ी वाले से इसे ले सकते हैं। अगर फिर भी नहीं मिलती तो आप जो सब्ज़ी में हम यूज़ करते हैं पाउडर वाली हल्दी, तो वो यूज़ आप कर सकते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को अच्छे से वॉश करने के बाद हम ग्रेट करेंगे और साथ ही यहाँ पे हमें लेना है गुड़। और इसके बाद हमें चाहिए यहाँ पे 4 से 5 लौंग, इसको हम बारीक करके डालने वाले हैं अपनी रेमेडी में। तो चलिए सबसे पहले हम इन दोनों को अच्छे से ग्रेट कर लेते हैं। तो हल्दी और अदरक को मैं बहुत ही बारीक ग्रेट करूँगी क्योंकि हमें इसका रस निकालना है। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि हमें इसे कितना बारीक ग्रेट करना है। तो देखिए हल्दी और अदरक को मैंने बहुत ही बारीक ग्रेट कर लिया है ताकि इसका रस निकालने में हमें आसानी हो। और साथ ही गुड़ को भी थोड़ा बारीक करके ले लिया है और मैंने लौंग भी इसी में पीस कर डाल लिया है। तो चलिए अब इसका हम रस निकाल लेते हैं। तो हमें यहाँ पे एक बोल लेना है, साथ ही हम एक स्टेनर लेंगे। आप चाहे तो किसी सूती कपड़े में डालकर भी इसको स्टेन कर सकते हैं। तो अच्छे से हमें इसे चम्मच की हेल्प से इसका जो है वो रस निकाल लेना है। जितना बारीक आप इसे ग्रेट करेंगे उतना ही रस निकालने में आसानी होगी। तो मिक्सी के बिना भी आप इस तरीके से इसका रस निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हल्दी का भी हम रस निकाल लेंगे जिस तरीके से हमने अदरक का निकाला था। दोनों को एक ही बोल में हम निकाल कर ले लेंगे। हल्दी और अदरक का मैंने रस निकाल लिया है। तो चलिए अब इसे हम बनाना शुरू करते हैं। गैस ऑन करके यहाँ पे हम एक पैन रखेंगे और ये जो हमने रस निकाला था अदरक और हल्दी का, इसको डाल देंगे। और साथ ही यहाँ पे हम गुड़ और लौंग डाल देंगे। और ये बोल के नीचे थोड़ा सा गाढ़ा सा रस रह गया था तो इसको हम चम्मच से इस तरीके से निकाल के इसको भी हम साथ ही डाल देंगे। याद रखिए कि आपको इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। जितना भी इसका रस निकले उतना ही आपको लेना है। एक्स्ट्रा इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं मिक्स करना है। और साथ ही इसको हम इस तरीके से चम्मच से चलाते हुए पकाएंगे। 3 से 4 मिनट तक ऐसे ही हिलाते हुए पकाएंगे। इस रेमेडी में जो हमने कच्ची हल्दी ऐड की है, जैसा कि आप सभी जानते हैं हल्दी जो होती है एंटीबैक्टीरियल होती है, जो रोगों से लड़ने में बहुत ही हेल्प करती है। और इसका इस्तेमाल करने से छोटे मोटे जो रोग होते हैं वो आसानी से नहीं होते हैं। लौंग भी एंटीबैक्टीरियल होते हैं और साथ ही खांसी में होने वाले गले के दर्द को भी बहुत जल्दी आराम दिलाते हैं। इसके साथ ही अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो उसको दूर करने में भी हेल्प करते हैं। गुड़ की तासीर जो होती है वो भी बहुत ही गर्म होती है। इससे आपको बलगम वाली खांसी हो या छोटा मोटा सर दर्द है, बुखार जाड़ा है, तो उसे भी ये दूर करने में हेल्प करता है। साथ ही ये काढ़े के टेस्ट को भी अच्छा कर देता है, यानी काढ़े के टेस्ट को बढ़ा देता है, जिससे बच्चे जो हैं इसे बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। बच्चों को इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरीके से इसे मिक्स करते हुए 3 से 4 मिनट तक पका लेंगे, इसको गाढ़ा होने तक। तो देखिए ये हमारी रेमेडी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो बहुत ही स्लो गैस पे मैंने इसे अच्छे से पका लिया है। तो देखिए रेमेडी हमारी बनके तैयार है। तो मैंने इसे एक बोल में निकाल लिया है। तो जब भी आपके घर में सर्दी जुकाम बुखार किसी को भी हो तो आप इस रेमेडी को दे सकते हैं। बच्चों को, बड़ों को, सभी को दे सकते हैं। साथ ही आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। छोटे बच्चों को आप दिन में 3 बार 1-1 चम्मच दे सकते हैं। बड़े बुजुर्गों को आप 2-2 चम्मच दिन में 3 बार दे सकते हैं। इसे लेने के बाद आप किसी तरीके का पानी का सेवन ना करें। कुछ देर का परहेज़ करेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी आराम होगा। तो इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब भी आपको इसे लेना है तो थोड़ा सा गुनगुना करके आप इसे ले सकते हैं। किसी तरीके की भी खांसी, नज़ला, जुकाम, बुखार है या जो खांसी जड़ पकड़ लेती है तो उसमें भी ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, क्योंकि जितनी भी हमने इसमें चीज़ें ऐड की हैं वो सारी आपको इन सारी परेशानियों से राहत दिलाएगी और हमेशा के लिए आपकी सर्दी बुखार जुकाम से छुट्टी हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।